met you in the summer. आपको याद होगा कि पिछले व्लॉग में हम गाड़ी डेंटर के पास गए थे, तो नाउ यू कैन सी दैट द कार हैज बीन कंप्लीटली स्ट्रिप्ड। ये गाड़ी की साइड प्रोफाइल है। गाड़ी के पीछे से भी बम्पर समेत हर चीज़ उतार दी गई है। ये गाड़ी का जी इंटीरियर स्पेस है। यहाँ पे आप देख सकते हैं गाड़ी के फेंडर्स भी यहीं पर पड़े हैं और मुकम्मल यहाँ से चेक की गई है जंग के लिए। उस्ताद जी से मुलाकात हुई। अस्सलाम वालेकुम उस्ताद जी, क्या हाल है, ठीक हो? यहाँ पर उस्ताद जी ने हमें बताया कि विंड स्क्रीन पर स्क्रैचेस ज़्यादा हैं, तो विजिबिलिटी में इशू का। हमने कहा पहले गाड़ी चले तो सही। यहाँ पर उस्ताद मोहतरम हमें बताएंगे कि फ़र्श की क्या कंडीशन है। कचरा बन के पई हुई है, ये सारी जड़ी मुकम्मल बुरश मार के साफ हो जासी, उस तो बाद इन्हों अंदर पेंट लासीए। ठीक, हाँ बिल्कुल। ये चीज़ें जड़ियां ना है भी सुराख है। आज के लिए बस इतना ही। डेंटर के पास कोई ख़ास डॉक्यूमेंटेशन हो ही नहीं सकती। As the leaves turn brown